वीडियो को एक बार पूरा देखो, मजा आए। कब है सारा बुद्धि बेच खाए हो? तुमको पता नहीं है पटाखा फोड़ने से प्रदूषण होता है? अच्छा चाचा, मतलब एगो बम फोड़े तो प्रदूषण होने लगा, और अपना भुडुडिया लेके इधर उधर घूमते तो प्रदूषण नहीं होता है? तुम ज्यादा दिमाग मत चलाओ। तुम्हें पता नहीं है दिवाली दिल वालों की होती है? अरे ऐसा कुछ करो जिससे प्रदूषण ना हो। अच्छा चाचा, तो क्या कुछ ऐसा ही करते हैं जिससे इको फ्रेंडली दिवाली। अंशु, रवि, चिंटू इधर आओ। जिससे फटाखा फोड़ रहा है? अरे तुम लोगों को समझ में नहीं आता है क्या? अरे चाचा गुस्साइए नहीं, हम लोग प्रदूषण नहीं फैला रहे हैं। अरे इको फ्रेंडली दिवाली चाचा, इको फ्रेंडली। चिंटू जरा रॉकेट वाला बम फोड़ना। टेक्नोलॉजी